दशहरे का पावन दिवस है। दशहरे का पर्व है, बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। अधर्म पर धर्म की जीत का पर्व है। ये त्योहार हमें सिखाता है कि बुराई चाहे कितनी भी शक्तिशाली हो, अंत में जीत सत्य और धर्म की ही होती है। क्योंकि अहंकार और अधर्म का अंत सुनिश्चित है। प्रभु राम की जीवन गाथा में धैर्य, करुणा, त्याग और कर्तव्य निष्ठा का महत्व सिखाती है। दशहरा हमें बुराइयों को त्यागने का और सद्गुण अपनाने का संदेश भी देता है। दशहरा हर्ष, उल्लास और विजय का पर्व है। भारतीय संस्कृति वीरता की पूजक है, शौर्य की उपासक है। दशहरा 10 तरह के पापों को त्यागने का संदेश देता है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, अहंकार, आलस, हिंसा व चोरी के परित्याग की पावन प्रेरणा देता है। दशहरे का एक और नाम है विजयादशमी। दशहरा हमें अपने अंदर के रावण यानी क्रोध, अहंकार, लोभ को खत्म करने की सीख देता है। विजयादशमी का यह पर्व भारत में पूरे उत्साह, प्यार, विश्वास और सम्मान के साथ मनाया जाता है। आज लोगों की एक मान्यता बनी हुई है कि हमें रावण को जला दिया, बुराई का अंत हो गया। लेकिन क्या कभी इस प्रकार बुराई का अंत हो सकता है? बुराई को खत्म करना है तो अपने अंदर के 4 कसायों को दमन कीजिए। हमारे अंदर जो रावण है, उस रावण का अंत कीजिए। बाह्य रावण को खत्म करने से कुछ नहीं होगा। उस दृश्य को देखने से, रावण के पुतले को जलाने से कर्मों का बंध होता है। इसीलिए रावण या किसी भी पुतले को कभी नहीं जलाना चाहिए, क्योंकि रावण तो आगामी भव में तीर्थंकर बनेंगे। अगर आप रावण का पुतला दहन देखते हैं तो आपको बहुत दोष लगता है, लेकिन उससे भी कहीं अधिक दोष तो मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतले दहन देखने में लगेगा। क्योंकि जैन आगमों के अनुसार रावण पुत्र इंद्रजीत और रावण अनुज कुंभकर्ण ने उसी भव में दीक्षा अंगीकार कर मोक्ष पद प्राप्त किया था। हम जो नवकार महामंत्र का जाप करते हैं, उसमें जो दूसरे पद में सिद्ध भगवान का ध्यान किया गया है, वे दोनों भी उसी में आते हैं, यानी सिद्ध भगवान है। इसीलिए हे महानुभावों, मिथ्या तप को छोड़कर सम्यक दृष्टि बने और भगवान के बताए मार्ग पर ही चले, तभी हमारा दशहरा उत्सव मनाना सार्थक होगा। दशहरा में रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतलों के दहन की जगह अपने मन के भीतर के वैर भाव, अज्ञान भाव और अनाचार के भाव का त्याग करें और दशहरा दहन करें। विजयदशमी यानी दशहरा मनाने का यही सही अर्थ होगा।